गाइस, तो आज की इस वीडियो में हम लेके आते हैं पोर्शे कार, वो भी मेटल में। चलिए दोस्तों, इसकी पहली वीडियो में मैंने दिखाया था आपको कुछ सामान, तो इस वाली वीडियो में मैं दिखाता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले इसका बॉक्स देखिए, ये देखो, ये इसका बॉक्स है। तो चलिए इसकी अब रेट की बात करते हैं। इसके रेट है 1500। अनबॉक्सिंग करते हैं फटाफट। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो ये देखिए, इसकी अनबॉक्सिंग हमें लगता है बहुत अच्छी है। ये देखिए, पीछे नीचे प्लास्टिक लगी हुई है। तो चलिए, ये देखो, इसमें ये वाला है, ऐसे करके ये खुलती है। तो ये देखो, सही से नहीं खुली है। चलिए, ये खुल चुकी है। ये देखो, इसमें देखो ये भी है। ये इसके सारे गेट खुलते हैं। ये देखो, और इसका आगे का बोनट भी खुलता है। तो देखिए, इसका आगे का बोनट भी खुलता है। और ये देखिए, ये देखो, इसमें बैक पुश करके करोगे तो ये आगे चलेगी। और ये देखिए, ये देखो कितनी सुंदर लग रही है। ये पीछे पोर्शे लिखा है इस पे, ये देखो। और ये मेटल कार है, चाहे किसे भी करो ये टूटती नहीं है। और ये देखो, इसकी खिड़की खुलती है। अगर इसकी खिड़की खोलोगे तो ऐसे ही लाइट जलेगी। ये देखो, ये देखो, ये इसकी डिग्गी है पीछे से। इसमें डिग्गी में सामान रखा जाता है। ये देखिए, आगे का बोनेट था। और ये नीचे अगर पुश करोगे तो ये इसमें म्यूजिक बजेगा। तो चलिए, आज की इस वीडियो में इतना ही जानकारी प्राप्त करते हैं। अगली वीडियो में मैं दूसरी भी गाड़ी लाऊंगा। बाय बाय।